बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बदतरीन खांसी के लिए सिर्फ ये नुस्खा इस्तेमाल करें। सौंठ या अदरक 1 ग्राम, इम्तलास बूटी 3 ग्राम, मुलट्ठी 1 ग्राम। उबले हुए पानी में इम्तलास शामिल कर लें, फिर मुलट्ठी का पाउडर शामिल कर लें, सूंठ को शामिल कर लें और थोड़ी देर तक पकाएं। हर्बल चाय तैयार है। खांसी के लिए मुनक्का चुबाएं और ऊपर से नीम गर्म पानी पिएं। हामला ख्वातीन खुश्क खांसी के लिए शहद नीम गर्म पानी करके थोड़ी सी अदरक के साथ खाएं। इससे खांसी ठीक हो जाएगी। मज़ीद अच्छी वीडियोज़ के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा।